दोस्तों मैं आज आपको बता दूं, ये बोया कंपनी का माइक है जो आपको काफ़ी हेल्पफुल करेगा आपके यूट्यूब चैनल को ग्रो करने में। आपका आवाज़ ही आपको यूट्यूब चैनल को बनाने में मदद करेगा और मोनेटाइज में। सबसे पहला चीज़ आपके पास जो होनी चाहिए वो है माइक, एक अच्छा सा माइक। और ये सबसे सस्ते दामों में आपको अच्छा बेस्ट क्वालिटी का माइक मिलता है। यह स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, लेकिन मुझे अच्छा लगा इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। सबसे पहला इनिशियल, अगर आप न्यू हैं इस चैनल पे, तो आपको यूट्यूब चैनल अगर आप क्रिएट कर रहे हैं, बना रहे हैं, तो आपके पास एक अच्छी क्वालिटी का माइक होना चाहिए। और वो ये ही है सबसे सस्ता में। महंगे तो बहुत सारे हैं, लेकिन सबसे सस्ता में अच्छा क्वालिटी है। आपको मैं सारा चीज़ दिखा दिया इसमें।